Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट ओह कि जाड़ आउ 4 दिन कलबल कर शीतर प्रकोप विभिन्न स्थान में रातर तापमात्रा 12 ରୁ 13 डिग्री तलक खसब 5 दिन पर बदल पाग जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेज आसंता 4 दिन राज्य में अधिक शीत अनुभूत हो आगामी 3 दिन फुलबाणी और राउरकेला में पारद 7 डिग्री सेल्सियस राज्यर अधिकांश स्थान रातिर तापमात्रा 12 ରୁ 13 डिग्री तलक खसब अनेक स्थान में पारद 10 डिग्री ठारू तले राज्य में शीत को नहीं पाणीपाग विभाग एभली पूर्वानुमान करिछे तेबे सप्ताह पर शीत पूरा कमिजिବ ବୋଲି पाणीपाग विशेषज्ञ कहते जहाँकि 5 दिन पर पुणी बदल पाग राज्य में हेब वर्षा एने सतर्क सूचना जारी कर बेले शनिवार फुलबाणी और राउरकेला रातिर तापमात्रा 7 डिग्री झारसुगुड़ा 8 डिग्री अनुगुड़ी 9 भवानीपाटना और सुंदरगढ़ 10 कोरापुट नवरंगपुर बारिपदा और बालेश्वर 11 डिग्री रही विभाग आकलन करे तेज राजधानी भुवनेश्वर में रातिर तापमात्रा 13 डिग्री रहीपाग विभाग पुणी आकलन करे जहाँकि सोमवार ठार रातिर तापमात्रा सामान्य बढ़ किसी स्थान में रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री बढ़ गुरुवार पारद सबुठ कम 7.2 डिग्री रही देखा मिली शिवपुर राजधानी में 2 दिन है 13 डिग्री तले पारद बिना शीत वस्त्र घर बाहरी होनी तेज 2 दिन है आउ मोटा शीत वस्त्र न पिंधले बाहर को बाहरी होना सन्धार सहरवासी शीतर थरुंट राति जिते बढ़ुचे पारद सेते तलू खसुचे लगातार 2 दिन है हाड़भंगा शीत राजधानीवासी को थराऊे रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा हठात 3 डिग्री कम रही लोकों समस्या बढ़ी जाइए सका 9टा पर्यंत प्रबल ठंडा अनुभूत होउछि पाग काउलिया रोथुआर दिन तमाम ठंडा लगुचे सन्ध्या ठारू किंतु पारद खसवा सहित प्रबल ठंडा अनुभूत होउछि वयस्क शिशु माने ज्वर ठंडा आकाश में आक्रांत होता देखा मिलूँ।